नमस्कार दोस्तों, एंड्रॉइड बडी के एक और नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। मैं राकेश आज आप सभी के लिए लेके आ गया हूँ रियलमी का ईयरबड्स। आज इस वीडियो में हम लोग रियलमी के ईयरबड्स का अनबॉक्सिंग करेंगे और देखेंगे इसके बॉक्स कंटेंट्स क्या है और फाइनली इसका एक रिव्यू करेंगे। ये ईयरफोन्स कैसा है और क्या आपको ये खरीदना चाहिए या नहीं। बहुत ही कम प्राइस में रियलमी ने इनको लॉन्च किया था, जिसका प्राइस है 499 रुपीज़, यानी कि 500 रुपीज़ में आपको एक अच्छा खासा ईयरफोन देखने को मिल जाता है। चलिए फटाफट इसको अनबॉक्स कर लेते हैं और देखते हैं क्या है इस बॉक्स के अंदर और उसके साथ में कैसा है ये ईयरफोन। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ बता दूं, मेरे चैनल पर चल रहा है एक गिव अवे Amazon बेसिक का एक ब्लूटूथ स्पीकर जिसका गिव अवे चल रहा है। मैं ऊपर कार्ड में लिंक डाल दूंगा, वहां से जाके आप गिव अवे में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और उसके साथ साथ रियलमी के ईयरबड्स के साथ मैंने रियलमी का जो बैक कवर था वो बैक कवर मैंने ले लिया है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। इसका भी रिव्यू जल्द आ जाएगा। तो दोस्तों चलिए फटाफट इसको अनबॉक्स कर लेते हैं हम लोग और देख लेते हैं बॉक्स के अंदर में आपको क्या कुछ देखने को मिल जाता है और कैसा है हमारा ईयरफोन, ये भी हम लोग देख लेते हैं। तो बॉक्स को फर्स्ट में नीचे की तरफ से आप ओपन करेंगे तो ओपन करने के बाद आपको एक और छोटा सा बॉक्स देखने को मिलेगा, जिसके अंदर में आपका जो रियलमी का ईयरबड्स है काफ़ी अच्छी तरीके से प्रेजेंट किया गया है। तो यहाँ पे सामने की तरफ से ओपनिंग है, ओपनिंग को आप खोलेंगे तो यहाँ से ही आप ईयरबड्स को निकाल सकते हैं, लेकिन नीचे की तरफ से भी आप निकाल सकते हैं। नीचे की तरफ से ओपन करेंगे तो यहाँ से आपको मिलेगा कुछ एक्स्ट्रा ईयर टिप्स। यहाँ से आप ईयरफोन को नहीं निकाल पाएंगे और उसके साथ में आपको एक वारंटी गाइड और यूजर मैनुअल वगैरह आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा छोटा सा। तो फाइनली इनको साइड में रखते हैं और उसके साथ में हम लोग देख लेते हैं हमारा ईयरफोन जो है, ईयरबड्स जो है एक्चुअली कैसा है। ये इन ईयर टाइप ईयरबड स्टाइल है, तो यहाँ पे आप इसको कान में अच्छे तरीके से फिट कर सकते हैं। और उसके साथ में यहाँ पे जो ईयरबड्स का बैक साइड है, बैक साइड देख सकते हैं यहाँ पे मैग्नेटिक दिया गया है, तो आप इनको अटैच करके रख सकते हैं। और कहीं भी अगर आप इसको यूज़ कर रहे हैं तो आप अपने कॉलर की साइड में टांग के इसको आप अच्छी तरीके से ईयरबड्स को अटैच कर सकते हैं ताकि ये खो ना जाए। और उसके साथ में एक चीज़ और जो मुझे अच्छा लगा यहाँ पे जो है इसका ब्रेडेड केबल। जो वायर का है, वायर का नीचे का पोर्शन अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे ब्रेडेड केबल दिया गया है और ऊपर की तरफ अच्छी क्वालिटी का वायर दिया गया है, जिसकी वजह से मुझे नहीं लगता है कि ये इजीली आपका टूट जाएगा। और ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी मुझे काफ़ी इंप्रेसिव लगा और देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। और उसके साथ में इसका जो 3.5mm जैक है, हालांकि यहाँ पे गोल्ड प्लेटेड नहीं है, लेकिन मुझे लगता है, उम्मीद है कि इससे आपको अच्छी कनेक्टिविटी मिल जाएगा। तो उसके साथ में यहाँ पे आपको ईयरबड्स के साथ 3 बटन्स मिल जाते हैं। 3 बटन्स की मदद से आप प्ले, पॉज और वॉल्यूम अप डाउन और नेक्स्ट या प्रीवियस सॉन्ग में आप तो जा ही सकते हैं इन सब को आप यूज़ करके। लेकिन यहाँ पे जो बटन्स हैं, बटन्स का जो फीडबैक है उतना मुझे पसंद नहीं आया, क्योंकि यहाँ पे बटन्स को प्रेस करने में उतना टैक्टाइल फीडबैक आपको नहीं मिलता है। बहुत ही मशी टाइप बटन्स है और थोड़ा प्रेस करने में थोड़ा दिक्कत होता है। तो दोस्तों ये तो हो गया बिल्ड क्वालिटी। 499 रुपीज़ में आपको जो ईयरफोन्स मिल रहा है उसका बिल्ड क्वालिटी यहाँ पे काफ़ी अच्छा आपको मिल जाएगा। लेकिन मेन चीज़ एक ईयरफोन का होता है उसका ऑडियो क्वालिटी। तो चलिए जान लेते हैं इसका ऑडियो क्वालिटी कैसा है। मैं लगभग 2 दिन से इसको यूज़ कर रहा हूँ। 2 दिन पहले ही मेरे पास आ गया था, लेकिन मैं यहाँ पे 2 दिन यूज़ करने के बाद आप लोगों को रिव्यू दे रहा हूँ। तो यहाँ पे ईयरफोन्स का जो ऑडियो क्वालिटी है वो मुझे एवरेज सा लगा। यहाँ पे आपको बहुत अच्छा कुछ ऑडियो क्वालिटी देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे आपका जो ऑडियो का जो बेस है, बेस काफ़ी अच्छा है। लेकिन यहाँ पे ऑडियो के जो बाकी पार्ट्स होते हैं, यानी कि मिड्स, हाइज या फिर इंस्ट्रूमेंटल जो साउंड होते हैं, वो आप उतना क्लियरली नहीं सुन पाएंगे। हालांकि एक चीज़ मुझे काफ़ी अच्छा लगा, जो कि इसका लाउडनेस। ऑडियो में काफ़ी अच्छा लाउडनेस आपको देखने को मिलेगा। नॉर्मली मैंने दूसरे ईयरफोन्स टेस्ट कर रहा था, लेकिन वहाँ पे ऑडियो जो है उतना लाउड नहीं है, लेकिन यहाँ पे ऑडियो थोड़ा लाउड है। लेकिन ऑडियो लाउडनेस के साथ बेस थोड़ा आपको मिल जाएगा, लेकिन जो एक्चुअल ऑडियो क्लैरिटी होता है, मतलब जो क्रिस्पनेस होता है, वो आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा। हालांकि 500 रुपीज़ के ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे आपको अच्छा साउंड क्वालिटी मिल रहा है, लेकिन अगर आप कंपटीशन को देखेंगे यहाँ पे 500 रुपीज़ में आपको उतना अच्छा कंपटीशन नहीं देखने को मिलेगा। हालांकि आपको JBL के या फिर ऑडियो टेक्निक के कुछ ईयरफोन्स मिल जाएंगे जिनका प्राइस 750 से लेकर 1000 रुपीज़ तक आपको मिल जाएगा। उनका ऑडियो क्वालिटी आपको ओवरऑल थोड़ा बेटर मिलेगा कंपेयर टू ये रियलमी के ईयरबड्स। लेकिन वहाँ पे आपका प्राइस भी इंक्रीज हो जा रहा है, ऑलमोस्ट डबल प्राइस हो जा रहा है। तो ये बात आपको कंसिडर करना पड़ेगा। अगर आप एक नॉर्मल ईयरबड्स ढूंढ रहे हैं जहाँ पे आप थोड़ा रगडली इसको यूज़ कर सकते हैं, थोड़ा अगर आप ईयरफोन को लेके काफ़ी ज़्यादा कैरी करते हैं या फिर टूर करते हैं, जहाँ पे आपका ईयरबड टूटने का डर रहता है, तो वहाँ पे आप इनको कैरी करेंगे तो आपको उतना प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन अगर आप एक अच्छा म्यूजिक सुनने के लिए ईयरबड्स ढूंढ रहे हैं तो ये ईयरबड शायद आपके लिए नहीं है, क्योंकि यहाँ पे आपको एक ट्रू ऑडियो एक्सपीरियंस नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे प्रोज एंड कॉन्स में देखेंगे तो यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी के हिसाब से काफ़ी अच्छा ईयरबड है, लेकिन यहाँ पे ऑडियो क्वालिटी थोड़ा और इंप्रूव हो जाता तो मज़ा आ जाता। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। और अगर आपने गिव अवे में पार्टिसिपेट नहीं किया है तो गिव अवे में जाके पार्टिसिपेट कीजिए। और मिलते हैं दोस्तों एक और ऐसे नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय और आपका दिन शुभ हो।